फैक्ट नंबर 1, शार्क एक ऐसा प्राणी है जो कभी भी बीमार नहीं पड़ता है। फैक्ट नंबर 2, 79% लोग सोते समय अपने बीते समय के बारे में सोचते हैं। फैक्ट नंबर 3, स्टडी के अनुसार लोग ज़्यादातर अपने आप से बात करते हैं। फैक्ट नंबर 4, कंगारू एक ऐसा जानवर है जो उल्टा चल नहीं सकता है। फैक्ट नंबर 5, हाथी एक ऐसा जानवर है जो कभी कूद नहीं सकता है। ऐसे और वीडियो देखने के लिए लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।